हेलो एवरीवन, आज हम पढ़ेंगे वेस्ट बंगाल बोर्ड की क्लास 8 की हिस्ट्री की बुक आर पास्ट आर हेरिटेज का चैप्टर नंबर 7 का पार्ट 2। अगर आपने पार्ट 1 नहीं देखा है तो आप आई बटन पर क्लिक करके उसे पहले देख लीजिए। चैप्टर नंबर 7, नेशनलिस्ट आइडियल्स एंड देयर इवोल्यूशन। During the Quit India Movement of 1942, Mahatma Gandhi's ideal of non-violent satyagraha underwent deviations. Gandhi changed the mood of political movement with his cry of do or die. To the British rulers, Gandhi declared that he himself would take up the responsibility of India, but first the British must go. Various classes of people actively participated in the Quit India Movement. On 9th August 1942, the British government arrested the main leaders of the movement. Even without leadership, the movement continued unabated and with spontaneity in various parts of India. Even the Congress leadership had not expected the movement to progress in this way. 1942 के जो क्विट इंडिया मूवमेंट का टाइम था, उस टाइम में हमने महात्मा गांधी जी के नॉन वायलेंट सत्याग्रह के आइडियल को देखा था। गांधी जी ने नारा दिया, करो या मरो। ब्रिटिश रूलर्स को गांधी जी ने ये खुले तौर पर कह दिया था कि वो खुद इंडिया की रिस्पॉन्सिबिलिटी लेंगे, लेकिन पहले ब्रिटिशर्स को यहाँ से जाना होगा। क्विट इंडिया मूवमेंट में बहुत सारे हर क्लास के पीपल ने पार्टिसिपेट किया था। 9th अगस्त 1942 में ब्रिटिशर्स ने बहुत सारे मेन लीडर्स को अरेस्ट भी कर लिया था। इसके बाद भी किसी लीडरशिप के बगैर भी ये मूवमेंट इंडिया में चलता रहा, इंडिया के अलग अलग हिस्सों में। हालांकि कांग्रेस ने ये एक्सपेक्ट नहीं किया था कि ये मूवमेंट इस तरह से आगे बढ़ेगा। द क्विट इंडिया मूवमेंट वॉज मेनली एन अर्बन मूवमेंट। द पुलिस एंड द पब्लिक एंगेज्ड इन कॉन्फ्लिक्ट एट वेरियस प्लेसेस। हड़ताल एंड प्रोसेशन ऑफ एजिटेटर्स टुक प्लेस रेगुलरली। द स्टूडेंट्स ऑफ द सिटीज वर इन द फोरफ्रंट ऑफ दिस मूवमेंट। द सेंटर ऑफ द मूवमेंट ग्रेजुअली शिफ्टेड टू द रूरल एरियाज बाय द मिडल ऑफ अगस्त। A large number of peasants joined the movement. Communication system was made inactive between various regions. In some places, the protesters even organized a national movement. Quit India movement mainly ek urban movement thi. Urban yani shahri movement thi. India ke bahut sare places mein police aur public ke beech ke conflict ko is movement ke dauran dekha gaya. Hadtalein ki gayi, agitators ne bahut sare procession yani ki julus nikale. Students jo ki shahar ke jo students the, उन्होंने आगे बढ़कर बहुत सारे मूवमेंट में हिस्सा लिया। मिडिल ऑफ अगस्त यानी 14-15 अगस्त के आसपास ये मूवमेंट का शिफ्ट अब अर्बन से रूरल की तरफ चला गया। मतलब जो अर्बन लोग इसमें हिस्सा ले रहे थे, अब ये गांव की तरफ चला गया। गांव के लोग इसमें ज़्यादा हिस्सा लेने लगे और बहुत सारे किसानों ने इसमें हिस्सा लिया। बहुत सारे रीजन्स जो इंडिया के थे, उसमें कम्युनिकेशन सिस्टम को इनएक्टिव कर दिया गया, जिससे कि वो ब्रिटिशर्स आपस में एक दूसरे से कोई कनेक्शन ना रख सके, बातचीत ना कर सके। बहुत सी जगहों पर तो प्रोटेस्ट करने वाले लोग थे, उन लोगों ने अपना एक नेशनल गवर्नमेंट ही बना लिया। ताम्रलिप्त नेशनल गवर्नमेंट वॉज फॉर्म्ड अंडर द लीडरशिप ऑफ सतीश चंद्र सामंत एट तमलुक सब डिविजन ऑफ मेदिनीपुर। ऑन 8th September 1942, a certain mill owner fell into conflict with the villagers regarding smuggling of food grains. After this, the communication system between Tamluk, Mohisagar, Nandigram, Bhagwanpur, etc. was disrupted. On 29th September, a number of people went in a procession to the police station for demonstration. The police fired upon them. An elderly woman and revolutionary of Tamluk, Mantan Gini Hajra, died in police firing while leading the agitation. A few days later, agriculture was badly affected in Medinipur in a cyclone. Government relief was inadequate. The Tamralipta National Government took up the efforts through its volunteers to help the distressed. Excess grain of the rich was taken and distributed among the poor. The Tamralipta National Government survived till September 1944. Medinipur ke subdivision ek Tamluk mein Tamralipta National Government ban gayi, jiske leader bane Satish Chandra Samanta. 8 सितंबर 1942 को एक मिल ओनर का गांव के लोगों के साथ झगड़ा हो जाता है, क्योंकि गांव के लोग उस पर इल्ज़ाम लगाते हैं कि वो जो अनाज होते हैं उसका वो स्मगलिंग कर रहा है। इसके बाद कम्युनिकेशन सिस्टम जो चलता था पहले तमलुक, मोहिसागल, नंदीग्राम, भगवानपुर के बीच में, इसको ख़त्म कर दिया गया।
29 सितंबर को बहुत सारे लोगों ने मिलकर जुलूस निकाला और पुलिस स्टेशन गए। पुलिस ने उन लोगों पर गोलियां चला दी, जिसमें कि एक बूढ़ी महिला जिनका नाम था मंतागिनी हाजरा, वो तमलुक की थी, वो उस एजिटेशन का, उस भीड़ की मुखिया थी, वो इस पुलिस की फायरिंग में मर जाती हैं। कुछ दिनों के बाद मेदिनीपुर में एक साइक्लोन आता है, जिसमें कि यहाँ की जो भी खेती बाड़ी रहती है बुरी तरह से बर्बाद हो जाती है, और जिसमें कि गवर्नमेंट की तरफ से इनको मदद भी बहुत कम मिल पाती है। और उस टाइम में जो तम्रलिप्त नेशनल गवर्नमेंट थी वो यहाँ के लोगों की मदद करती है, उनको वॉलंटियर करती है और इसके नुकसान को और उनके जो तकलीफ है उसको थोड़ा कम कर पाती है। वो जो भी अमीर लोग थे, जो अमीर किसान थे, उन लोगों से ज़्यादा जो ग्रेन था वो लेकर, जो एक्स्ट्रा ग्रेन था उन लोगों के पास, अनाज था, वो उनसे लेकर जो गरीब थे उनको बांटती है ये तम्रलिप्त नेशनल गवर्नमेंट। ये तम्रलिप्त नेशनल गवर्नमेंट सितंबर 1944 तक चलती है वहाँ मिदनापुर के तमलुक सब डिवीजन में। द ब्रिटिश गवर्नमेंट यूज अ वास्ट नंबर ऑफ पुलिस एंड आर्मी पर्सनल टू सप्रेस द क्विट इंडिया मूवमेंट। The British government admitted that such a revolt could only be compared to the revolt of 1857. The workers had joined the movement in the beginning, but the students and the peasants were the backbone of the movement. The protesters had formed their own agenda outside the Congress, yet the colonial rulers succeeded in crushing them. But the colonial rulers realized they would not be able to sustain power through repression for a long time. क्विट इंडिया मूवमेंट को रोकने के लिए, दबाने के लिए ब्रिटिश सरकार ने पुलिस और आर्मी की मदद ली, और ब्रिटिश सरकार को ये अच्छी तरह से समझ आ गया था कि ये तो 1857 में जो एक रिवॉल्ट हुआ था इंडिया में, उस रिवॉल्ट की तरह है ये। वर्कर्स इस मूवमेंट में शुरू में हिस्सा लिए थे, बाद में आगे चलकर इसमें स्टूडेंट्स और किसानों ने भी हिस्सा लिया, और ये स्टूडेंट और किसान ही इस मूवमेंट के जो है बैकबोन की तरह काम करते हैं। इन प्रोटेस्टर्स ने कांग्रेस से बाहर, मतलब कांग्रेस से आगे बढ़कर सोचा और अपने अधिकारों के लिए लड़ने को तैयार हुए। हालांकि कॉलोनियल रूलर्स जो थे वो कुछ हद तक तो इस मूवमेंट को दबाने में कामयाब हो जाते हैं, लेकिन वो ये बात समझ जाते हैं कि ये लोग इसे ज़्यादा दिन तक दबा नहीं पाएंगे। सुभाष चंद्र बोस एंड द स्ट्रगल ऑफ आज़ाद हिंद फौज। सुभाष चंद्र बोस वॉज इन फेवर ऑफ टोटल स्वराज फ्रॉम द बिगिनिंग ऑफ हिज पॉलिटिकल करियर। He believed that Indian society could only expand through nationalism. Different factors contributed to his political idealism. On the one hand, he wanted to share 20th century German nationalism. At the same time, he made an allowance for the ideal of economic equality of Soviet Russia. He was also inspired by Swami Vivekananda's organizational ideas. When Subhas Chandra entered politics, the general people of India were participating in various movements under Gandhi's leadership. Subhas Chandra Bose total swaraj ke favor mein the apni political career ki shuruaat se hi. Wo chahte the ki angrezon se India ko puri tarah se azad karwa de aur ek swaraj banaye. Swaraj yani swayam ka raj, swa yani swayam yani khud ka, raj yani matlab jahan wo log raj kare, shasan kare, khud se khud par shasan karna, yani India ke log hi India par shasan karenge. इसे हम ऐसे भी समझ सकते हैं। वो मानते थे कि इंडियन सोसाइटी जो है वो सिर्फ नेशनलिज्म के थ्रू ही बढ़ सकती है। एक तरफ तो वो 20th सेंचुरी की जर्मन नेशनलिज्म से प्रभावित थे, और दूसरी तरफ वो चाहते थे कि जो जैसे सोवियत रशिया में इकोनॉमिक इक्वालिटी है, वैसा कंडीशन वो चाहते थे इंडिया में भी। स्वामी विवेकानंद के आइडियाज से भी बहुत ज़्यादा प्रभावित थे जर्मन नेशनलिज्म, सोवियत रशिया की जो इकोनॉमिक इक्वालिटी है, इन सब के बारे में आप लोग वीडियोस देखकर या कहीं से पढ़कर आप इसके लिए नॉलेज इकट्ठा कीजिए। फिर स्वामी विवेकानंद के क्या आइडियाज़ थे इसके बारे में भी थोड़ा रिसर्च करें। तो जब सुभाष चंद्र पॉलिटिक्स में एंटर किए थे, उस टाइम में गांधी जी के लीडरशिप के अंदर बहुत सारे जनरल, जो कॉमन पीपल थे, वो बहुत सारे मूवमेंट का हिस्सा बन रहे थे। It was being established in Indian politics that common people too had a role to play. Apart from the notions in play among the upper classes, though Subhas Chandra was not in complete favor of Gandhi's non-violent principle, he accepted Gandhi's leadership. अब Indian politics में ये accept कर लिया गया था कि common people भी movement का हिस्सा बन सकते हैं, क्योंकि पहले सिर्फ अपर क्लास के लोग ही मूवमेंट का हिस्सा बनते थे। तो ये कुछ नई बात हो रही थी कि अब लोग, जो जनरल पीपल थे, वो भी गांधी जी के लीडरशिप के अंदर
मूवमेंट्स में पार्टिसिपेट कर रहे थे। हालांकि सुभाष चंद्र बोस गांधी जी के जो कंप्लीट नॉन वायलेंट प्रिंसिपल्स थे उनके फेवर में तो नहीं थे, लेकिन वो इस बात को अब मानने को तैयार थे कि कॉमन पीपल भी अपना रोल पॉलिटिक्स में दे सकती है। A new excitement pervaded in Indian politics in the second decade of the 20th century. During this time, Subhas exchanged numerous letters with Chittaranjan Das, the leader of Bengal. Instead of joining the civil services, Subhas got involved in Bengal politics under the leadership of Chittaranjan. Subhas became the editor of the publicity department of Bengal Congress. He was also appointed principal of a national college. However, he was sentenced to jail for his activities in the non-cooperation movement. अब इंडियन पॉलिटिक्स में एक नई लहर दौड़ गई थी। 20th सेंचुरी के जो दूसरा डिकेड था, यानी दूसरा दशक था 20th सेंचुरी का, 20th सेंचुरी यानी 1920 या 1920 के बाद की बात कही गई है, क्योंकि सेकेंड डिकेड यानी दूसरा दशक यानी 1920s के बाद का टाइम। इस टाइम में सुभाष चित्रंजन दास के साथ बहुत सारे लेटर्स यानी चिट्ठियाँ शेयर करते थे। चित्रंजन दास कौन थे? ये बंगाल के लीडर थे। सुभाष चंद्र के पास एक अपॉर्चुनिटी थी कि वो सिविल सर्विस ज्वाइन कर सकते थे, लेकिन उन्होंने उसे छोड़कर यानी सिविल सर्विस को छोड़कर लीडरशिप और पॉलिटिक्स को चुना। वो चित्रंजन की लीडरशिप के अंदर में खुद को बंगाल के पॉलिटिक्स में शामिल कर रहे थे। बंगाल में जो कांग्रेस पार्टी थी उसकी पब्लिसिटी करने वाले एडिटर का काम करने लगे सुभाष। उनको नेशनल कॉलेज में प्रिंसिपल की भी पोस्ट पर रखा गया था। इसके अलावा उन्हें जेल भी जाना पड़ा था नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट करने के टाइम। इट वॉज इन जेल दैट सुभाष चंद्र केम अक्रॉस विद चित्रंजन पॉलिटिकल आइडियाज। चित्रंजन इन्फ्लुएंस्ड हिज थॉट एंड वर्क। सुभाष चंद्र वॉज द सेक्रेटरी ऑफ द स्वराज पार्टी of Motilal Nehru and Chittaranjan. On behalf of the Swaraj Party, Subhash Chandra took charge as one of the editors of the newspaper. The Swaraj Party won the Calcutta Corporation election in 1924. Chittaranjan became the mayor. Subhash Chandra was appointed as the chief executive. During this time, several free schools and charitable health centers were set up by the corporation. To remove the distance between Hindu-Muslim society, Chittaranjan undertook several enterprises for the benefit of Muslim society. Subhas was jailed repeatedly during this time. Chittaranjan died in 1925. Subhas took upon himself the onus of propagating complete Swaraj. He nullified the federal system proposed by the British government. The conflict between Gandhi and Subhas began on this issue in 1928 at the Calcutta session of the Congress. Subhash Chandra Bose kab Chittaranjan se mile the? Wo jail ke andar jab the tabhi wo Chittaranjan ki political ideas ke touch mein aaye the. Chittaranjan ji ne unke Subhash Chandra ki ideas ko bahut tarah se prabhavit kiya tha. Wo unke kaam aur unki soch mein dikhai deta hai. Motilal Nehru aur Chittaranjan ke jo Swaraj party thi uske secretary the सुभाष चंद्र। स्वराज पार्टी के बिहाफ में सुभाष चंद्र ने न्यूज़पेपर की एडिटिंग का काम किया। 1924 में स्वराज पार्टी कलकत्ता का इलेक्शन जीत जाती है और चित्रंजन है वो मेयर बन जाते हैं। सुभाष को चीफ एग्जीक्यूटिव बनाया जाता है। इस टाइम में बहुत सारे फ्री स्कूल और चैरिटेबल हेल्थ सेंटर्स बनाए जाते हैं और हिंदू मुस्लिम की जो बीच की डिस्टेंस थी, दूरियाँ थी, उसको कम करने के लिए चित्रंजन ने बहुत सारी चीज़ें की थी। जैसे कि उन्होंने मुस्लिम सोसाइटी बनाई थी, मुस्लिम सोसाइटीज़ को बेनिफिट करने के लिए बहुत सारी एंटरप्राइजेस बनाए थे। सुभाष को इस टाइम में बार बार जेल जाना पड़ रहा था। चित्रंजन की मृत्यु 1925 में हो जाती है। सुभाष इस टाइम से इनका जो प्रोपागेशन था, इनका जो स्वराज, कम्प्लीट स्वराज का जो मुद्दा था उसको संभाल लेते हैं। कब से? 1925 में चित्रंजन की मृत्यु के बाद से। ब्रिटिश गवर्नमेंट जो बार बार फेडरल सिस्टम की बात कर रही थी, उस बात को सुभाष चंद्र बोस पूरी तरह से खारिज कर देते हैं। वो कहते हैं कि ऐसा कुछ नहीं होने वाला है। और इसी बात को लेकर ही गांधी और सुभाष के बीच में कॉन्फ्लिक्ट यानी लड़ाइयाँ भी हो जाती हैं 1928 के टाइम में, जब वो कलकत्ता सेशन में थे, कांग्रेस के कलकत्ता सेशन में थे उस टाइम।
In 1930, soon after the civil disobedience started, Subhash Chandra was arrested. But he fell sick and had to travel to Europe for treatment. In 1933, Subhash met Benito Mussolini, the Italian leader. Subhash was enthusiastic about Mussolini's anti-corruption and social welfare programs. When the civil disobedience movement was withdrawn in 1933, Subhash Chandra Bose severely criticized the Congress policy. 1930 में जब सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट शुरू होता है तो सुभाष चंद्र को ब्रिटिश सरकार पकड़ के जेल में डाल देती है। लेकिन क्योंकि उस टाइम में सुभाष चंद्र बहुत बीमार हो जाते हैं तो उनको यूरोप जाना पड़ता है अपनी ट्रीटमेंट के लिए। 1933 में सुभाष जो है वो बेनिटो मुसोलिनी से मिलते हैं। बेनिटो मुसोलिनी कौन थे? वो इटली के लीडर थे। वो मुसोलिनी के जो एंटी करप्शन और सोशल वेलफेयर, जो समाज की भलाई के लिए वो जो प्रोग्राम चलाते थे मुसोलिनी, उस चीज़ से वो बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस हो जाते, प्रभावित हो जाते हैं। और जब सिर्फ 1933 में जब सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट को वापस लेना पड़ जाता है, बंद करना पड़ जाता है, तब सुभाष चंद्र बोस कांग्रेस की बुरी तरह से निंदा करते हैं, बुराई करते हैं। A split occurred in the Congress in 1930. There was much difference of opinion between the new leadership and the old conservative leaders regarding means of agitation and socio-economic ideas. Young leaders like Subhash Chandra, Jawaharlal, etc. demanded a revolutionary program to ensure the participation of the youth in the freedom struggle and in establishing India as an independent nation. There was a major disagreement within the Congress regarding the role of the Congress should play in the freedom struggle and in directing provincial governments. The conservative influence of the upper tier of leadership increased with this incident, but the common people were disappointed with the Congress. The membership of Congress was on the decline. This content had paved the path for mass uprising throughout the country. An example of this was the Quit India movement of 1942. 1930 के ये time हम क्या देखते हैं कि Congress के अंदर एक split हो जाता है, यानी विभाजन हो जाता है, टुकड़े हो जाते हैं। उनके बीच आपस में जो opinion थी उसके बीच में बहुत ज़्यादा difference create हो जाता है। जो नए leaders थे उन लोगों के opinion और जो पुराने जो conservative leaders थे उन लोगों के जो तरीके थे एजुकेशंस को करने के और सोशियो इकोनॉमिक जो आइडियाज थे उनके, उनमें बहुत ज़्यादा डिफरेंस आ जाते हैं। जो यंग लीडर्स थे जैसे कि सुभाष चंद्र बोस, जवाहरलाल नेहरू इत्यादि, ये लोग डिमांड कर रहे थे एक रिवोल्यूशनरी प्रोग्राम के बारे में कि ये लोग रिवोल्यूशन लाना चाहते थे और ये लोग इस चीज़ को इंश्योर करना चाहते थे कि अब फ्रीडम स्ट्रगल में जो यंग पीपल है वो लोग ज़्यादा से ज़्यादा हिस्सा लें और इंडिया को ये लोग एक इंडिपेंडेंट नेशन बनाना चाहते थे। उन लोगों में इस बात को लेकर भी मतभेद थी कि क्या कांग्रेस जो है एक फ्रीडम स्ट्रगल के रूप में एक पार्टी बनकर आएगी या फिर जो प्रोविंस है छोटे छोटे जो इंडिया के अंदर उनकी सरकार के रूप में ही रह जाएगी। जो कंजर्वेटिव इन्फ्लुएंस वाले जो अपर टायर की जो लीडरशिप थी, जो कॉमन पीपल थे, वो कांग्रेस से बहुत ज़्यादा डिसअपॉइंट हो रहे थे। अब कांग्रेस के जो मेम्बर्स थे उसके नंबर में भी कमी आ रही थी। अब कांग्रेस का मेम्बर बहुत कम लोग ही बनना चाह रहे थे और पूरी कंट्री में मास अपराइजिंग देखने को मिल रही थी, मतलब लोग जो है भीड़ इकट्ठी कर रहे थे और सरकार के खिलाफ खड़े हो रहे थे, जिसका कि एक एग्जांपल था 1942 की क्विट इंडिया मूवमेंट। सेकंड वर्ल्ड वॉर हैड स्टार्टेड बाय दिस टाइम। सुभाष चंद्र बिलीव्ड दैट इंग्लैंड वुड बी डिफीटेड बाय जर्मनी। इन सच सिचुएशन ही डिसाइडेड टू प्रेशर ऑन द ब्रिटिश गवर्नमेंट। In 1942, Captain Mohan Singh and Raj Bihari Basu formed the Azad Hind Fauj in Singapore. The members were from the Indian soldiers of the British Army who were taken prisoners of war at Japan. At Raj Bihari's request, Subhash went to Japan to take charge of Azad Hind Fauj. 40,000 Indian prisoners of war and many Indians residing in Southeast Asia joined the Azad Hind Fauj on 21st October 1943. Subhash Chandra Bose founded the Azad Hind or Wartime Government of Independent India. He was the Prime Minister and Commander-in-Chief of the Army. Second World War start ho gaya tha. Subhash Chandra soch rahe the ki Germany England ko hara degi. Aise situation mein unhone socha ki wo British government ke upar pressure dalegi ki wo India ko chhodkar chale jaye. India ko chhodkar chale jaye. 1942 में कैप्टन मोहन सिंह और राज बिहारी बसु
इन लोगों ने मिलकर सिंगापुर में आजाद हिंद फौज बनाई। इस आजाद हिंद फौज के मेंबर वो लोग बने जिन्हें बंदी बनाकर जापान ले जाया गया था। और ये बंदी कौन थे? ये इंडियन लोग थे जो कि ब्रिटिश आर्मी में काम कर रहे थे, लेकिन ब्रिटिश की सेना जब हार जाती है तो उनको बंदी बनाकर, यानी इन इंडियन पीपल को बंदी बनाकर जापान ले जाया जाता है। इन्हीं इंडियन पीपल को जमा करके राज बिहारी बसु और मोहन सिंह ने आजाद हिंद फौज बनाई सिंगापुर में। राज बिहारी की रिक्वेस्ट के ऊपर सुभाष जापान गए और उन्होंने आजाद हिंद फौज को संभाला। इसके अंदर 40,000 इंडियन प्रिजनर्स थे, यानी जो सेकेंड वर्ल्ड वॉर के टाइम में जिनको बंदी बनाकर इंडिया से जापान ले जाया गया था, क्योंकि वो लोग ब्रिटिश के फौज की तरफ से लड़ाई कर रहे थे। और इसके अंदर कुछ ऐसे लोग भी थे जो कि इंडियन थे लेकिन वो साउथ ईस्ट एशिया में रह रहे थे। 21 अक्टूबर 1943 को सुभाष चंद्र बोस ने आज़ाद हिंद और आज़ाद हिंद की स्थापना की, जिसे कि वॉर टाइम का गवर्नमेंट ऑफ इंडिपेंडेंट इंडिया भी कहा जाता था। और सुभाष चंद्र बोस इसके प्राइम मिनिस्टर थे और ये कमांडर इन चीफ भी थे इस आर्मी के। इन नवंबर जापान प्राइम मिनिस्टर को जो हैंडेड जापान ऑक्यूपाइड अंडमान एंड निकोबार आइलैंड की आज़ाद हिंद फौज। द फर्स्ट बटालियन ऑफ आज़ाद हिंद फौज स्टार्टेड फ्रॉम रंगून टूवर्ड्स इंडिया ऑन 4th February 1944। On 19th March 1944, they hosted the national flag in India. Azad Hind Fauj occupied Kohima in April. However, two regiments of the Azad Hind Fauj along with the Japanese army suffered defeat in the Imphal campaign. Meanwhile, Japan was cornered in the Second World War. The Japanese force had to be removed from Burma border to war zone. With the onset of monsoon, communication system and food supply was disrupted. Many soldiers died because of diseases like malaria and of the cold. Many obstacles hindered the success of Azad Hind Fauj. November के महीने में जापान के जो प्राइम मिनिस्टर थे, तो जो उन्होंने जापान के अंडर में जो अंडमान निकोबार आइलैंड था उस टाइम में, वो आजाद हिंद फौज को सौंप देते हैं। आजाद हिंद फौज का जो पहला बटालियन था वो रंगून से शुरू होता है। रंगून से वो लोग इंडिया जाते हैं ऑन 4th February 1944। 19 मार्च 1944 को इंडिया में पहला नेशनल फ्लैग ये लोग होस्ट करते हैं, यानी झंडा फहराते हैं। आजाद हिंद फौज ने अप्रैल में कोहिमा को ऑक्यूपाई कर लिया। हालांकि दो रेजिमेंट्स बनाए गए, जिसमें कि इंफाल कैंपेन में जापानीज आर्मी जो थी वो हार जाती है। सेकेंड वर्ल्ड वॉर में उसी टाइम क्या होता है, जापान हार जाता है और इसीलिए बर्मा से जापान को अपनी फोर्स, यानी जो उनकी जो सेना थी उसे उसको वहाँ से हटाना पड़ता है, वहाँ से बर्मा बॉर्डर के वॉर जोन से। मानसून के आते ही जो भी कम्युनिकेशन सिस्टम था और जो फूड सप्लाई थी वो सारी खत्म हो जाती है, ख़राब हो जाती है। बहुत सारे सोल्जर्स मर जाते हैं मलेरिया और ठंड के कारण। उनके रास्ते में बहुत सारी बाधाएं आती हैं, किसके? आज़ाद हिंद फौज के रास्ते में। येट सुभाष चंद्र बिलीव्ड दैट आज़ाद हिंद फौज वुड रिवाइव, ही एक्सपेक्टेड हेल्प फ्रॉम सोवियत रशिया। द जापानीज गवर्नमेंट हेल्प्ड सुभाष रीच मंचूरिया ऑन हिज वे टू रशिया। ऑन 18th August 1945 एट ताइवान एन एक्सीडेंट हैपेंड एट Taihoku Airport. It was said that Subhas had died in the accident, but there is some doubt as to the truth of this. Though the expedition of the Azad Hind Fauj had ended, its influence was felt on Indian politics. Many soldiers of the Fauj were brought to India for interrogation after their surrender. Their trial started at Red Fort, Delhi. P.K. Sehgal, G.S. Dhillon and Shahnawaz Khan were found guilty of treason by the British government. हालांकि सुभाष चंद्र बोस ये मानते थे कि आज़ाद हिंद फौज जो है वो जी उठेगी फिर से, इसीलिए उन्होंने सोवियत रशिया की हेल्प ली। वहीं जापानीज गवर्नमेंट ने भी सुभाष चंद्र को मदद किया था मंचूरिया पहुंचने में। मंचूरिया ये जा रहे थे रशिया के रास्ते में, मतलब वहां से होकर इन्हें रशिया जाना था, और मंचूरिया तक पहुंचने में इनकी मदद जापानीज गवर्नमेंट ने की थी। 18 अगस्त 1945 को ताइवान में एक एक्सीडेंट हुआ था ताइहोकू एयरपोर्ट पर, और ऐसा कहा जाता है कि सुभाष की मृत्यु इसी एक्सीडेंट में हो गई थी। हालांकि इसका कोई सच्चा सबूत तो नहीं मिल पाया है, इसीलिए ही
लोगों को अभी भी शक है कि सुभाष चंद्र बोस की मौत इसी एक्सीडेंट में हुई थी या वो जिंदा बच गए थे इसके बाद। हालांकि ये जो आजाद हिंद फौज है उसकी जो एक्सपीडिशन थी वो अब खत्म हो गई थी, यानी उसका जो फैलाव था वो अब बंद हो गया था, लेकिन इसका जो असर इंडियन पॉलिटिक्स पर हमें देखने को मिला। बहुत सारे सोल्जर्स को जो कि आजाद हिंद फौज के थे उन्हें इंडिया लाया गया और उनके साथ इंटरोगेशन किए गए। उन्होंने अपने आप को इंडिया में सरेंडर कर दिया, इंडिया जब उन्हें लाया गया तो, और उनके ट्रायल कराए गए रेड फोर्ट में। दिल्ली का जो लाल किला है वहाँ उनके ट्रायल हुए, यानी उनकी कोर्ट में पेशी होती थी, उनसे सवाल जवाब किए जाते थे। पीके सहगल, जीएस ढिल्लन और शाहनवाज खान, ब्रिटिश गवर्नमेंट ने इन लोगों को गुनहगार बताया। द स्ट्रगल ऑफ आजाद हिंद फौज हैड एन इफेक्ट ऑफ इंडियन सोल्जर्स ऑफ द ब्रिटिश आर्मी। मैनी सोल्जर्स डोनेटेड टू द आजाद हिंद रिलीफ फंड। इन फरवरी 1946 द रॉयल इंडियन नेवी openly revolted against the British government. The British realized that their days in India were numbered. अब ये जो आज़ाद हिंद फौज के साथ अंग्रेज़ों ने जैसा बर्ताव किया था उसे देखकर जो अब ब्रिटिश आर्मी के अंदर जो इंडियन सोल्जर्स काम कर रहे थे उस टाइम में, उन लोगों को भी एक एहसास होता है कि इन लोगों के साथ तो बहुत गलत हुआ है ऐसा, मतलब वो लोग अब सोचने लग जाते हैं। तो बहुत सारे जो सोल्जर्स रहते हैं वो आज़ाद हिंद फौज के रिलीफ फंड में डोनेशन देते हैं ताकि आज़ाद हिंद फौज को आज़ाद कर दिया जाए। और फरवरी 1946 में रॉयल इंडियन नेवी जो है वो ब्रिटिश सरकार के अगेंस्ट में खुले तौर पर घोषणा कर देती है, मतलब वो अब उसके अगेंस्ट है और उनके खिलाफ अब वो विद्रोह करना चाहती है। कौन? रॉयल इंडियन नेवी। तो ब्रिटिशर्स को अब ये एहसास होता है कि अब उनके दिन इंडिया में ज़्यादा टाइम तक नहीं बचे हैं, वो अब इंडिया में ज़्यादा दिन तक शासन नहीं कर पाएंगे। नेवल रिवॉल्ट The Naval Revolt at Bombay from 18th to 23rd February 1946 struck a blow to the colonial rule. The ratings of the ship Talwar went on a strike on 18th February protesting against low quality food and pay discrimination. They demanded proper food and equality of pay. They also demanded that Azad Hind Fauj soldiers and other prisoners of war be released. They raised the flags of all the political parties from the ship's masts. British government tried to curb the revolt through several repression. Protest and strikes soon transformed into conflicts. Students and the common people came out in support of the mutineers. However, Congress and Muslim League did not support the revolt. Even Gandhi was opposed to it. The Naval mutineers linked the Azad Hind Fauj soldiers united against British rule. They suffered the same fate. So, हमने देखा कि रॉयल इंडियन नेवी जो है वो ब्रिटिश गवर्नमेंट के खिलाफ हो जाती है। तो अब यहाँ मुंबई में 18th से लेकर 23rd फरवरी 1946 को नेवल रिवॉल्ट होता है। ये रिवॉल्ट होने का क्या वजह था? जो काम करने वाले जो नेवल ऑफिसर्स थे उनको अच्छा क्वालिटी का खाना नहीं मिल रहा था और उनको बहुत ही ज़्यादा डिस्क्रिमिनेशन झेलना पड़ रहा था। उनकी डिमांड थी कि उन्हें अच्छा खाना दिया जाए और उनके साथ इक्वल बिहेवियर किया जाए। और उनकी एक डिमांड थी कि जो आज़ाद हिंद फौज के जो सोल्जर्स हैं जिनको कि बंदी बना लिया गया है और भी जो लोगों को बंदी बनाया गया है जो मूवमेंट कर रहे थे उन सबको सरकार आज़ाद कर दे। और ये मूवमेंट कैसे इन लोगों ने शुरू किया? इन्होंने तलवार नाम की एक शिप थी उस पर उन लोगों ने स्ट्राइक किया और वो लोग स्ट्राइक पर चले गए कि वो अब उस शिप को चलाएंगे नहीं। ये नेवल इन लोगों ने हर पार्टी के झंडे खड़े किए, मतलब ये लोग मतलब एक तरफ दिखा रहे थे कि हम लोग सभी पार्टियों के सपोर्ट में हैं। ब्रिटिश गवर्नमेंट ने बहुत कोशिश किया कि वो इस रिवॉल्ट को दबा दे और ये जो प्रोटेस्ट और जो स्ट्राइक था वो जल्दी ही कॉन्फ्लिक्ट और बहुत ही ज़्यादा नॉन वायलेंट होने लग जाता है। स्टूडेंट और जो कॉमन पीपल है वो भी इसके सपोर्ट में आने लगते हैं, लेकिन हम क्या देखते हैं कि कांग्रेस और जो मुस्लिम लीग है वो इसको सपोर्ट नहीं करती है। यहाँ तक कि गांधी जी भी इसके खिलाफ थे क्योंकि इसमें थोड़ा बहुत वायलेंस आ गया था। तो नेवल मल्टीनियर्स जो थे, जैसे कि आज़ाद हिंद फौज खड़ी हुई थी ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट में, वैसे ही ये नेवल मल्टीनियर्स भी खड़े हुए थे और दोनों ही को सेम ही मुश्किलें आई कि इन्हें सपोर्ट नहीं मिल पाया उतना क्योंकि इनका तरीका थोड़ा वायलेंट था, तो पॉलिटिकल पार्टीज भी इन्हें सपोर्ट करने से डर रही थी। और जैसा कि आज़ाद हिंद फौज के साथ हुआ और सेम चीज़ इनके साथ भी हुई, ये लोग भी हार जाते हैं।
हमने इस चैप्टर में क्या देखा? गांधी जी किस तरह से साउथ अफ्रीका से रेसिज्म की मूवमेंट के बाद इंडिया में आते हैं और वो यहाँ आकर नॉन वायलेंट सत्याग्रह को सपोर्ट करते हैं, फिट इंडिया मूवमेंट करते हैं, सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट करते हैं, गांधी मार्च करते हैं। उसके बाद हमने देखा कि सुभाष चंद्र बोस आते हैं पॉलिटिक्स में, वो आज़ाद हिंद फौज की स्थापना करते हैं। उसके बाद आज़ाद हिंद फौज के लोगों को बंदी बना लिया जाता है ब्रिटिशर्स के द्वारा। फिर एक नेवल रिवॉल्ट होती है बॉम्बे में और उनका भी वही सेम हालत होता है जो कि आज़ाद हिंद फौज का हुआ था। ये दोनों ही ब्रिटिशर्स से अपनी बात मनवाने में हार जाते हैं।